Hi friends, welcome back on our YouTube channel. In the current lecture of microwave electronics, we will discuss about modes of magnetron. We have already discussed about construction, working, Hull cutoff voltage, Hull cutoff magnetic field, Hartree condition, Hartree voltage in magnetron. Now, here we will discuss about modes of magnetron. So, modes of magnetron. In this session, we will discuss about the relation between omega m and omega e. तो यहां पर हम मोड्स ऑफ मैग्नेट्रॉन जिसमें पाई मोड होते हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे और साथ में हम ओमेगा एम एंड ओमेगा ई के बीच में रिलेशन भी निकालेंगे. द एंगुलर वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन. अब इलेक्ट्रॉन की एंगुलर वेलोसिटी क्या होती है? ओमेगा E equal to d theta by dt. Theta is angular displacement. So, angular velocity of electron omega E equal to d theta by dt. The time taken by electron in traveling the interaction space. अब मैग्नेट्रॉन में मैंने बताया था कि ये हमारा कैथोड था, यहां पर एनोड ब्लॉक था और इससे डिफरेंट कैविटी गैप्स अटैच थे या डिफरेंट सर्कुलर कैविटी से अटैच थी. एंड दिस इज द इंटरेक्शन स्पेस. सो द स्पेस बिटवीन कैथोड एंड एनोड इज आवर इंटरेक्शन स्पेस. The time taken by electron in traveling the interaction space T equal to 2 pi by omega E. Now, this was our diagram. This is the point A, which is the center of first cavity, and this is point B, which is the center of second cavity. तो फर्स्ट कैविटी का सेंटर हमने A, सेकंड कैविटी का सेंटर हमने B लिया है. The time taken by electron to move from the center of anode gap 1, that is A, to the center of anode gap 2, that is B, or for the next adjacent gap is. अब अगर हम इस पॉइंट A से पॉइंट B तक इलेक्ट्रॉन की मोशन में जो टाइम लगेगा उसकी बात करें या फिर एडजेसेंट गैप में इलेक्ट्रॉन कितना टाइम लेगा उसकी बात करें तो वो क्या आएगा? T1 equal to 2 pi upon n omega E. Here n is the number of cavities. So n is the number of resonant cavities in the anode block. So ये हमारा एनोड ब्लॉक था. एनोड ब्लॉक से डिफरेंट कैविटीज अटैच थी. अब ये जो कैविटीज हैं ये कितनी है? वो हमारा n है. सो T1 equal to 2 pi upon n omega E. In the closed slow wave structure formed by recurrent cavities. So recurrent cavities से जो हमने स्लो वेव स्ट्रक्चर दिखाया था उसकी हम बात कर रहे हैं. सो इन द क्लोज्ड स्लो वेव स्ट्रक्चर formed by recurrent cavities, the oscillations are possible only if the total phase shift around the structure is an integral multiple of 2 pi radian. So, oscillation केवल तभी पॉसिबल होंगे अगर स्ट्रक्चर के अराउंड जो टोटल फेज शिफ्ट है उसकी वैल्यू 2 पाई रेडियन का इंटीग्रल मल्टीपल हो. If the number of cavities in the anode block or anode structure is n, then the phase shift between two adjacent cavities is. अब अभी जो हमने स्लो वेव स्ट्रक्चर दिखाया था उसमें जो हमारा एनोड था उस एनोड स्ट्रक्चर में अगर नंबर ऑफ कैविटीज n है तो उस केस में एडजेसेंट कैविटीज में जो फेज शिफ्ट होगा उसकी वैल्यू क्या होगी? phi m is equal to 2 pi m upon n.
n is the number of cavities and here m is an integral number representing the mth modes of oscillation. So m एक्चुअल में हमारा इंटीग्रल नंबर है जो mth mode of oscillation को रिप्रेजेंट करेगा. So the phase shift between two adjacent cavities will be phi m equal to 2 pi m upon n. If the electron has the same direction of rotation as the AC field, then the traveling electron sets a phase difference of omega m t1 minus phi m between corresponding points A and B of two adjacent cavities, and it must be integral multiple of 2 pi. So अगर इलेक्ट्रॉन की रोटेशन की जो डायरेक्शन है वो वही हो जो कि एसी फील्ड की है, देन ट्रेवलिंग इलेक्ट्रॉन पॉइंट ए एंड बी जो कि टू एडजेसेंट कैविटीज के सेंटर्स हैं उनके बीच में फेस डिफरेंस ओमेगा एम T1 माइनस पाई एम सेट करेगा और ये हमारा इंटीग्रल मल्टीपल ऑफ 2 पाई होगा. इट मींस ओमेगा एम T1 माइनस पाई एम इज इक्वल टू 2n पाई, क्योंकि ओमेगा एम T1 माइनस पाई एम 2 पाई का इंटीग्रल मल्टीपल होना चाहिए और यहां पर मैंने इंटीग्रल नंबर n लिया है. सो ओमेगा एम T1 माइनस पाई एम इज इक्वल टू 2n पाई और 2 पाई n, and n is 0 plus minus 1 plus minus 2 and so on. Now omega m T1 minus phi m equal to 2 pi n, phi m equal to 2 pi m upon n, and T1 equal to 2 pi upon n omega e. So phi m and T1 इन दोनों की वैल्यूज हम यहां पर रख देते हैं. So इक्वेशन क्या हो जाएगी? ओमेगा m 2 pi divided by n omega e minus 2 pi m upon n is equal to 2 pi n. तो हमको ये इक्वेशन मिल जाएगी. So omega m into 2 pi upon n omega e minus 2 pi m upon n is equal to 2 pi n. Now 2 pi and 2 pi कैंसिल हो जाएगा. So omega m upon n omega e minus m by n equal to n. Now यहां से हम ओमेगा e की वैल्यू निकालेंगे और ओमेगा e की वैल्यू क्या आएगी? ओमेगा m अपॉन n ओमेगा e इज इक्वल टू n प्लस m अपॉन n और दिस विल बी इक्वल टू n एलसीएम आ गया. सो n कैपिटल N प्लस m. नाउ इस n से ये n कैंसिल हो जाएगा और आपको ओमेगा e निकालना है. सो इसको आप यहां पर नीचे ले आओ और ओमेगा e हमारा इधर चला जाएगा. सो ओमेगा e इक्वल टू ओमेगा m डिवाइडेड बाय n प्लस m और ये हमने यहां पर लिखा है ओमेगा e इक्वल टू ओमेगा m divided by n plus m, and this is the relation between omega m and omega e. So omega m and omega e के बीच में रिलेशन हमको मिलेगा omega e equal to omega m divided by n plus m. In last lecture we have derived a formula for Hartree voltage according to which v naught equal to half omega e b square minus a square into b minus omega e upon eta. तो लास्ट लेक्चर में हमने हार्ट्री वोल्टेज ये निकाला था. अब आप यहां पर इस ओमेगा ई की जगह ये वैल्यू रख दो और ओमेगा ई की वैल्यू यहां पर भी आएगी. तो जैसे यहां पर वैल्यूज रखोगे हमको क्या मिलेगा? v नॉट इक्वल टू ओमेगा m अपॉन n प्लस m इंटू बी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर अपॉन 2. सो ओमेगा e की जगह हमने ये रखा तो ये फैक्टर हमारा ये बन गया. अब यहां की बात करते हैं. तो b माइनस ओमेगा e की जगह ओमेगा m अपॉन n प्लस m और नीचे ईटा ऑलरेडी है. सो v नॉट की वैल्यू हमको ये मिल जाएगी.
m इक्वल टू n बाई टू देन फाई m इक्वल टू पाई। सो अगर m हमारा n बाई टू हो तो आप यहां पर इस m की जगह n बाई टू रखो। सो फाई m इज इक्वल टू 2 पाई n बाई टू इंटू 1 अपॉन n। सो n से n कैंसिल हो जाएगा, 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा। सो फाई m इक्वल टू पाई। सो इफ m इक्वल टू n बाई टू देन फाई m इक्वल टू पाई। इन दिस केस देयर विल बी अपोजिट फेज शिफ्ट, क्योंकि फाई m की वैल्यू पाई आई है, इसका मतलब फेज शिफ्ट यहां पर पाई होगा या अपोजिट फेज शिफ्ट होगा। सो इन दिस केस देयर विल बी अपोजिट फेज शिफ्ट इन सक्सेसिव कैविटीज। सो सक्सेसिव कैविटीज के बीच में फेज शिफ्ट अपोजिट होगा या फेज हमारा अपोजिट होगा। सो सक्सेसिव कैविटीज के बीच में अपोजिट फेज शिफ्ट होगा एंड द एक्साइटेशन इन द कैविटीज विल बी मैक्सिमम। और इस केस में कैविटीज में एक्साइटेशन मैक्सिमम होगा and this is known as pi mode. So in case of pi mode, there will be opposite phase shift in successive cavities and the excitation in the cavities will be maximum. क्योंकि यहां पर phase shift opposite है, इसलिए इसको हमने pi mode कहा है। Now, Hartree voltage हमने ये निकाला था for pi mode n equal to n by 2। अब pi mode के लिए हमको हार्ट्री वोल्टेज निकालना है। सो m की जगह आप n बाई टू रख दो। सो यहां पर आ जाएगा n अपॉन टू, यहां पर आएगा n बाई टू। सो v नॉट इक्वल टू, क्योंकि m इक्वल टू n बाई टू के लिए कर रहे हैं इसलिए ओमेगा m को हम ओमेगा n बाई टू लिख देते हैं। सो v नॉट इक्वल टू ओमेगा n बाई टू बी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर अपॉन टू एन एन प्लस m हमारा n बाई टू हो गया इंटू बी माइनस इस ओमेगा m को ओमेगा n बाई टू लिख रहे हैं। सो ओमेगा n बाई टू डिवाइडेड बाई एन एन प्लस n बाई टू, क्योंकि ये m हमारा n बाई टू हो गया इंटू ईटा। सो वी नॉट की वैल्यू हमको ये मिलेगी। नाउ यहां पर आप n बाई टू कॉमन ले लो, तो ये क्या हो जाएगा ओमेगा n बाई टू डिवाइडेड बाय n बाई टू आपने कॉमन लिया है, ईटा ऑलरेडी था, तो यहां पर आ जाएगा 1 और आपने n बाई टू कॉमन लिया है इसलिए ये क्या हो जाएगा 2n। एंड ये जो n बाई टू है इसको ऊपर लेके जाओगे तो ये क्या हो जाएगा ट्वाइस ओमेगा n बाई टू डिवाइडेड बाय n ईटा 2n प्लस 1। सो ये वाला फैक्टर हमारा माइनस ट्वाइस ओमेगा n बाई टू डिवाइडेड बाय n ईटा इंटू 2n प्लस 1। अब हम इसकी बात करते हैं। सो न्यूमरेटर एज इट इज ओमेगा n बाई टू डिवाइडेड बाय बी स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर। अब यहां पर आप n बाई टू ले लो कॉमन, तो जैसे n बाई टू कॉमन लिया ये हो गया 1, ये हो जाएगा 2n एंड ये 2 ऑलरेडी है तो ये 2 हमारा इधर, तो n बाई टू कॉमन लेने पर हमको ये मिल गया, तो 2 से 2 कैंसिल हो गया। इसका मतलब डिनोमिनेटर में हमको क्या मिलेगा n इंटू टू एन प्लस 1। सो n इंटू टू एन प्लस 1 इट मीन्स v नॉट इन केस ऑफ पाई मोड that is Hartree voltage in case of pi mode will be omega n by 2 b square minus a square upon n into 2n plus 1 into b minus twice omega n by 2 divided by eta n 2n plus 1। तो हमको ये फॉर्मूला मिल जाएगा। पाई मोड इज कॉमनली यूज्ड फॉर मैग्नेट्रॉन। अब मैग्नेट्रॉन में कॉमनली हम पाई मोड यूज करते हैं और उसके लिए वोल्टेज की वैल्यू को ये मिल गई। Since omega m t1 minus phi m equal to 2n pi, ये रिलेशन हमने निकाला था। Thus, for satisfying this equation, it is necessary to adjust the magnetic field B and DC anode voltage V naught so that we can get the proper value of omega E. So, इस इक्वेशन के सेटिस्फाई होने के लिए ये जरूरी है कि हम मैग्नेटिक फील्ड B
एंड डीसी एनोड वोल्टेज जो कि हमारा V0 है, इसकी वैल्यू इस तरह से एडजस्ट करें कि हमको ओमेगा ई की वैल्यू प्रॉपर मिले। नाउ ओमेगा ई हमारा ओमेगा एम अपॉन एन एन प्लस एम था, इसका मतलब यहां पर डिफरेंट मोड्स हमको मिलेंगे। दिस इक्वेशन शोज दैट there are number of possible modes in magnetron. So magnetron में number of possible modes होंगे जो इस इक्वेशन से क्लियर है। Now here we end our session. In today's session we have discussed about pi modes in magnetron. So goodbye.